ला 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 ला। वही तो जानू, मुझे तुम्हारे साथ शादी करके बहुत खुश रहना है। अबे ओ कंफ्यूज मत कर, पहले ही बता दे शादी करनी है खुश रहना है। मतलब भाई मतलब क्या है, शादी अलग चीज है, खुश रहना अलग चीज है जिंदगी में, ये दोनों अलग अलग चीजें। मेरा दिमाग मत घुमा भाई, पहले बता दे करना क्या है, शादी करनी है खुश रहना है। जानू मुझे खुश रहना है। बस तो फिर शादी मत कर। क्यों? भाई शादी मत कर, ये छिलटियां बता देंगी। शादी के बाद रोज के लड़ाई फटते हैं, तपना ये वो, गुस्सा, घर के काम, फलाना दिमाग, पता नहीं क्या क्या होता है, रोज के झगड़े होंगे। अभी देख हम बाहर कैसे मिल रहे हैं, तू भी खुश मैं भी खुश, पार्क में मिलेंगे 2 घंटे मिलेंगे, तू अपने घर में अपने घर, तो खुश रहना ना जिंदगी में, तू शादी मत कर। हाँ ये कमेंट करके बता देंगे शादी के बाद जिंदगी कैसे, बता दो जरा, इसकी बड़ी चुल काट रही है शादी करने की। चल जा यहाँ से, चल यहाँ जा,